हेलो मैकेनिक भाइयों, मैं फिर एक नया टॉपिक वीडियो लेकर आया। यामाहा सेटिंग में कार्बोरेटर का प्रॉब्लम है, स्टार्टिंग नहीं हो रही गाड़ी। अभी मैं इसको खोल के प्रेशर से धो रहे हैं। तो प्रेशर धो के हवा मार के जगह इसको देखो कितना प्रेशर है। इसको फटाफट धोते हैं। इतना गंदगी थी, गाड़ी स्टार्ट नहीं रही। गाड़ी 4-5 महीने खड़ी थी, इसलिए स्टार्टिंग नहीं हो रहा था। इसके लिए ना प्लग भी नया डाल दिए, पट्टी डाल दिए, तो भी नहीं हो। इसको हवा मारते हैं अच्छे से, पूरा बर्फ पूरा हवा मार के फिटिंग करते हैं। क्या है, इसका जितना होल है सब होल में हवा मारा दबा के पूरा हवा मार करके फिर सब फिटिंग करेंगे। अभी ले चलते हैं, अभी ले चलते फिटिंग करने के लिए। अभी फिटिंग करने चल रहे हैं। तो सब जेड वीड जो है मतलब क्लीन रहना चाहिए, क्योंकि जेड वीड कचरा रहेगा तो स्टार्ट नहीं होगी। अभी ये फ्रूट पिन है, फ्रूट पिन लगा रहे हैं। लगेगा। गाड़ी में बहुत तकलीफ है, गाड़ी दब रही है, चलने का नाम नहीं ले रही है, पूरा दब रही है। इसको फिटिंग कर थोड़ी देखते हैं क्या होता है। मैंने इस बार प्लग भी नया डाल दिया। ये ओरिंग जो है ओरिंग निकल जा रहा था, इसको हल्का से ग्रीस लगा रहा हूँ मैं। पेट्रोल लीकेज होएगा, ओरिंग दब जाएगा, पेट्रोल लीकेज होएगा। अभी मैं वाटी फिटिंग कर रहा हूँ। वाटी फिटिंग करके चेक करते हैं। ये स्लाइड है बटरफ्लाई, तो ये फिटिंग कर रहा हूँ। हमारे इसका गाड़ी का जो चोक है वो चोक ख़राब हो गया। मैं ये दूसरे गाड़ी का चोक है, इसको लगाए हैं। देखते हैं सक्सेस होता है कि नहीं। अभी लगा रहे हैं, फटाफट बॉडी टाइट करते हैं। एक्सीटर केबल लगा दिए हैं, पेट्रोल डाल रहे हैं गाड़ी चालू करने के लिए। ये गाड़ी में चालू कर रहा हूँ, चालू होते हैं। वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं है, लेकिन क्या है कि अभी हम सीख रहे हैं, हम भी देखते हैं क्या होता है। तो फटाफट चालू करने का कोशिश कर रहे हैं, गाड़ी चालू कर रहे हैं। अभी गाड़ी क्या है, गाड़ी चालू हो गया है। यामाहा फसीनो, तो गाड़ी चालू हो गई है। अभी तेज भी बराबर हो रहा है, देखते हैं कि क्या। खोले हैं वापस, दिखा रहे हैं ये खोल के, वॉशिंग करके वापस धुला विला के।